ये देखो बस का हाल, ट्रक वाले ने टक्कर मारी है। कंडक्टर भी बच गया, अभी कंडक्टर की भी जान जा सकती थी और सवारियों की भी। सीधे पीछे हिट कराया कंडक्टर साइड में। अरे ट्रक वाले ने, अच्छा वो अंदर जो सड़क गई वही मारा है। हाँ वही तो अंदर है। गई है। हाँ ये तो ड्राइवर चल चल चल। ड्राइवर क्वालिफाई दिखा रहा है, इसने ड्राइवर को मार दिया है। किसने? यही पीसीआर